क्या आपको भी लगता है कि हिचकी आने पर आपकी गर्लफ्रेंड आपको याद कर रही है? लेकिन रुकिए, हिचकी का असली कनेक्शन गर्लफ्रेंड से नहीं, आपके शरीर से है। आइए जानते हैं कैसे। हमारे शरीर में डायफ्राम नाम की एक बड़ी मसल होती है जो सांस लेने में हमारी मदद करती है। कभी कभी ये मसल अचानक अपने आप सिकुड़ जाती है। इससे हम तेजी से सांस अंदर लेते हैं और उसी समय गले में मौजूद वोकल कॉर्ड्स अचानक बंद हो जाते हैं। और जब हवा इस बंद हुए रास्ते से टकराती है, फिर निकलती है एक मजेदार आवाज, हिक। जल्दी जल्दी खाना खाना, फिजी ड्रिंक्स, अचानक टेम्परेचर बदलना या बहुत ज्यादा हंसना भी हिचकी का कारण हो सकता है। और अच्छी बात यह है कि ज्यादातर हिचकी कुछ ही मिनटों में अपने आप ठीक हो जाती है। तो अगली बार हिचकी आए तो गर्लफ्रेंड को याद करने से पहले अपनी डायफ्राम को याद करना।